Bismillahirrahmanirrahim. Hi everyone, I am Yasser Ali and you are watching my YouTube channel Big with Yasser Ali. दोस्तों आज हम बात करेंगे सी और जी के साउंड्स पे कि सी कब हार्ड साउंड देता है और कब सॉफ्ट साउंड देता है। इसी तरह जी कब हार्ड साउंड देता है और कब सॉफ्ट साउंड देता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं लेटर सी पे कि सी कब हार्ड साउंड देगा और कब सॉफ्ट साउंड देगा। When C is followed by A, O or U, it makes a hard sound. जब C के बाद A, O और U आते हैं तो ये हार्ड साउंड देता है। हार्ड साउंड मतलब क का साउंड देता है, के। जब C के बाद A, O और U आते हैं तो ये क का साउंड देता है, मतलब हार्ड साउंड देता है। मिसाल के तौर पर यहाँ पर सी के बाद ए आया है, सी ए पी, तो ये हार्ड साउंड देता है, क साउंड देता है, कैप। इसी तरह कैन, यहाँ पर सी के बाद ओ है इसलिए ये क का साउंड देता है, काव। इसी तरह कवर, यहाँ पर सी के बाद यू आया है इसलिए ये क का साउंड देता है, हार्ड साउंड, कप। इसी तरह कट वगैरह वगैरह। अब सी सॉफ्ट साउंड कब देगा? तो when C is followed by E, I or Y, it makes a soft sound like S, S। जब C के बाद E, I या Y आते हैं तो ये सॉफ्ट साउंड देता है, मतलब S का साउंड देता है, स साउंड देता है। मिसाल के तौर पर यहाँ पर C के बाद E आया है, CEMENT, सीमेंट। इसी तरह सेंटर, यहाँ पर सी के बाद आई आया है इसलिए ये सॉफ्ट साउंड देता है, सिटी। इसी तरह सेवल। इसी तरह यहाँ पर सी के बाद वाई आया है तो ये सॉफ्ट साउंड देता है, साइबर। इसी तरह मर्सी वगैरह वगैरह। जब सी के बाद ई, आई और वाई आते हैं तो ये सॉफ्ट साउंड देता है। लेकिन यहाँ पर मैंने दो एक्सेप्शंस लिखे हैं। एक है CELT, इसको हम सेल्ट नहीं कह सकते, इसको हम कहते हैं केल्ट। इसी तरह CELTIC, केल्टेक, सेल्टेक नहीं कह सकते इसको, ये एक्सेप्शंस है। बाकी जब E, I और Y आएंगे तो C सॉफ्ट साउंड देगा, मतलब स का साउंड देगा। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे लेटर जी के साउंड्स पे कि लेटर जी कब हार्ड साउंड देता है और कब सॉफ्ट साउंड देता है। When G is followed by A, O or U, it makes a hard sound. जब G के बाद A, O और U आते हैं तो ये हार्ड साउंड देता है, मतलब ग साउंड देता है। मिसाल के तौर पर G के बाद A आया है तो ये हार्ड साउंड देता है, ग का साउंड देता है, गार्लिक। इसी तरह गेप। इसी तरह यहाँ पर जी के बाद ओ आया है तो ये हार्ड साउंड देता है, मतलब ग का साउंड देता है, गोट। इसी तरह गॉट। यहाँ पर यू है तो यहाँ पर जी हार्ड साउंड देता है, मतलब ग का साउंड देता है, गन। और इसी तरह गम। तो अब जी सॉफ्ट साउंड कब देता है? When G is followed by E, I or Y, it makes a soft sound. जब G के बाद E, I और Y आते हैं तो ये सॉफ्ट साउंड देता है, मतलब ज का साउंड देता है, जे। जैसे यहाँ पर G के बाद E आया है तो यहाँ पर G सॉफ्ट साउंड देता है, मतलब ज का साउंड देता है, जेम। इसी तरह जनरल। इसी तरह यहाँ पर जी के बाद आई आया है तो ये जी सॉफ्ट साउंड देता है, मतलब ज का साउंड देता है, जेंजर। इसी तरह जी के बाद आई है तो ये सॉफ्ट साउंड देता है, मैजिक, जेम। इसी तरह यहाँ पर जी के बाद वाई है तो वाई जब जी के बाद आता है तो जी ज का साउंड देता है, मतलब सॉफ्ट साउंड देता है, एनर्जी। तो दोस्तों जैसा कि आप में से अक्सर ये जानते हैं कि लिंग्विस्टिक्स में हर जगह हम रूल्स फॉलो नहीं करते, ऐसे केसेस को हम एक्सेप्शंस कहते हैं, मतलब जो रूल्स होते हैं वह उन चीज़ों पर अप्लाई नहीं कर सकते हम।
मिसाल के तौर पर यहाँ पर जी के बाद ई आया है और हमने रूल्स में ये कहा है कि जब जी के बाद ई आई और वाई आएगा तो ये सॉफ्ट साउंड देगा, लेकिन ये एक्सेप्शंस है। मतलब यहाँ पर ये रूल्स हम अप्लाई नहीं कर सकते। यहाँ पर ई आया है लेकिन जी का साउंड है हार्ड, ग का साउंड देगा ये। गेट, गिफ्ट, इसी तरह गेव, गन, टाइगर, गेयर, यहाँ पर ये रूल्स अप्लाई नहीं होते, इसलिए इसको हम एक्सेप्शंस कहते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें एंड प्रेस द बेल आइकन टू गेट नोटिफिकेशन फॉर न्यू वीडियोज़। थैंक यू फॉर वॉचिंग।